सो यहाँ पे अभी हमारा एग्जॉस्ट खुल रहा है ये वाला, इसमें देखेंगे अभी फ्लेम स्लाइडर भी लगवा ही लेंगे क्योंकि ये भी टूट गया। हे व्हाट्सअप पीपल, दिस इज़ दिव्यांग, वेलकम टू अनदर व्लॉग। और व्लॉग आ रहा बहुत दिन बाद, अब क्या बताएं, हर व्लॉग में यही बोल देते हैं अब जल्दी जल्दी कंटिन्यू व्लॉग लाएंगे, बट नहीं ला पा रहे। तो आज की राइड थी, मतलब राइड क्या थी, मॉर्निंग में राइड थी, वहाँ उसमें तो नहीं जा पाए। फिर मैंने सोचा कि इसका है ना मतलब इसका एक वो लीवर गार्ड टूट गया था और क्रैश गार्ड टूट गया था। मतलब टूटा क्या था, वो जो कूलेंट की प्रॉब्लम थी, जो कूलेंट लीक हो रहा था उस क्रैश गार्ड की वजह से हो रहा था। वो कूलेंट के पाइप को टच कर रहा था तो उसकी वजह से वो पाइप क्रैक हो गया था। इस इशू की वजह से वो क्रैश गार्ड निकालना पड़ा। बट कंपनी वालों ने कहा था, मतलब सर्विस सेंटर वालों ने, कि आप इसकी जगह दूसरा क्रैश गार्ड लगवा लेना जिसमें वो पत्ती की शेप चेंज हो। तो अभी चलते हैं करोल बाग। राइड कैंसिल हो गई थी तो मैंने सोचा यही वाला काम करा लिया जाए। अब हम जा रहे हैं, घर से निकल के सीधा करोल बाग जा रहे हैं। और मेरा मन कर रहा है आज इसमें एग्जॉस्ट लगवाने का, पता नहीं क्यों अंदर से इच्छा हो रही है कि इसमें एग्जॉस्ट लगवाएं और रिएक्शन नोट करा, मतलब रिएक्शन कैप्चर करा करेंगे लोगों के। अभी सीधा निकलते हैं करोल बाग के लिए। और आज थोड़ा सा अभी जो है, रवि भाई बाइक चला रहे थे, कह रहे हैं आज मैं चलाऊँगा, आते मैं तू चलिए भाई, एग्जॉस्ट लगा हुआ तू लेकर आइए। आज पूरा प्लानिंग बना के निकले कि एग्जॉस्ट लगवाएंगे क्योंकि बहुत मन कर रहा है। रिएक्शंस मतलब जहाँ से निकलते हैं ना वहाँ थोड़ा रिएक्शन कम मिलता है कि हाँ अब जब एग्जॉस्ट लग जाएगा तो देखते हैं कि कैसा रिएक्शन कैप्चर होगा, कैसा रिएक्शन मिलेगा लोगों का। ये मैं ज़रूर कैप्चर मतलब रिकॉर्ड करूँगा। और अभी जो है जल्दी में एक ट्रिप भी बन रही है नेपाल जाने की। अभी प्लान कर रहे थे मैं और विकास भैया बैठ के कि नेपाल चलते हैं यहाँ से। और बट वहाँ पे बाइक से तो हम बिल्कुल नहीं जाएंगे, घर वाले बिल्कुल परमिशन नहीं देंगे हमें बाइक से जाने की। बाकी हम जाएंगे गाड़ी से। रवि भाई बोल भी रहे थे आज मैं से थोड़ी सी भगा के देखूँगा कितनी भागेगी, बट यहाँ के रोड तो उस हिसाब से तो है नहीं जहाँ पे हम जा रहे हैं। करोल बाग रश एरिया, ट्रैफिक एरिया, हमें रास्ते में भी ट्रैफिक मिल सकता है, कंफर्मेशन नहीं है, बाकी देखेंगे। और मतलब इसे है ना मेरे को 135 जो है वो करके दी थी, टेस्ट राइड करके दी थी, कंपनी से ही मिली थी, वो टेस्ट वेस्ट करते हैं। बट मैंने अभी तक ये है ना उससे ऊपर नहीं गया हूँ मैं। लास्ट में पे 120 गया था, उसके बाद मैं वो भी नहीं गया भाई। मुझे थोड़ा सा डर लगता है जब तक गेयर्स वेयर्स अच्छे से नहीं ले लूँ, ग्लव्स व्लव्स सूट वूट, तब मैं इसे चलाऊँगा। और हेलमेट भी अभी ज़्यादा खास है नहीं, मेरे को हेलमेट भी लेना है। तो सजेस्ट कर दो अगर आपके दिमाग में कोई अच्छा सा हेलमेट है जो मुझे लेना चाहिए तो वो भी बता दो, मैं हेलमेट भी ले लेता हूँ। और गाइज़ आप मुझे एक चीज़ की सजेशन और करो इसमें कि मुझे इसमें और मॉडिफिकेशंस क्या क्या करानी चाहिए। अभी मेरे माइंड में एक मतलब आ रहा था कि मैं इसका ना इसे रैप करा देता हूँ लाइम, मतलब लाइम ग्रीन या एक स्काई ब्लू टोन जो होती है उस कलर में मैं इसे रैप करा देता हूँ। बट आप सजेस्ट करो कि या ग्रीन अच्छा है या ब्लू अच्छा है, उसके अकॉर्डिंग मैं इसे रैप कराऊंगा। बट रैप ज़रूर करानी है मुझे। अब वाइट है ना अच्छी सी नहीं लग रही है कुछ अच्छा सा चटक पटक सा कलर होना चाहिए। और अभी साइड में दे तो बीच में से निकाल दी ऐसे छोटे छोटे कट लगते रहते हैं, कोई बात नहीं। और आज संडे है तो इस वजह से रोड खाली भी है, इसलिए हम अब इसे थोड़ी सी अप करने की कोशिश कर रहे हैं, बट नहीं हो पा रहा है। 95। और अब पहुंच गए हम करोल बाग। और हमेशा की तरह से संडे हो, मंडे तो ऑफ रहता है, संडे हो, ट्यूसडे हो, वेडनेसडे हो, भाई यहाँ पे भीड़ मिलेगी, हमेशा भीड़ मिलेगी। पता नहीं कहाँ से आती है इतनी पब्लिक यहाँ पे। कोई नहीं, हम जाते हैं जहाँ पे हमें जाना है। इस बार हमने शॉप चेंज करी है, एग्जॉस्ट वगैरह वहाँ से लगवाएंगे। SKD वर्ल्ड, आपने इनका नाम बहुत सुना ही होगा। पहुँचते ही पहले खुलवा देंगे। तो यहाँ पे अभी हमारा एग्जॉस्ट खुल रहा है ये वाला, इसमें देखेंगे अभी फ्लेम स्लाइडर भी लगवा ही लेंगे क्योंकि ये भी टूट गया।
और हम आए हैं SKD वर्ल्ड। भाई बहुत नाम सुना है यहाँ का। हमारी ब्यूटी आज और ब्यूटी हो जाएगी विद साउंड। ये भी टूट गया था, ये भी लगवा लूँगा। बिगर गिरे ही टूट गया ये तो अभी ये एग्जॉस्ट खुलता है बैंड पाइप के साथ ही। मैंने सोचा था बैंड पाइप नहीं चेंज कराऊंगा, बट अब सेंसर वाला है तो वो भी करा लेते हैं। करा के ख़त्म करते हैं, देखेंगे जो होगा, जो होगी देखी जाएगी। अब वो दिक्कत नहीं, पैसा बहुत। तो यहाँ पे खड़ी है ये बाइक। अब आपको ये गैस करना है ये कॉन्टिनेंटल है या इंटरसेप्टर है। इस पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ। 650 इस साइड में लिखा हुआ है, 650 इस साइड में लिखा हुआ है। बस ये गैस करके बताना है आपको ये कॉन्टिनेंटल है या इंटरसेप्टर है। और देखिए क्या मस्त मॉडिफिकेशन कर रखी है इसमें। एग्जॉस्ट चेंज है आगे की, देखिए बैंड पाइप वगैरह लग के आ गया है। अब इसमें करेंगे हम ट्राई एग्जॉस्ट। और नाम बताता रहिए मुझे भरपूर। दोस्तों अपने सामने BMW की DP10 RR और इसमें एग्जॉस्ट चेक करवाने वाले हैं आपको। तो स्टार्ट करते हैं भाई साहब। ये सारे एग्जॉस्ट, चलो स्टार्ट करो। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं SC प्रोजेक्ट। जो पसंद आ जाए वो बता देना। ये ये कौन सा है? SD प्रोजेक्टर बढ़िया था ना। इसका DV कलर निकाल रखा है। जैसे DV कलर लगाएंगे इसमें आवाज़ इसकी बंद हो जाएगी। ये कौन सा है? ये भी एक्रापोविक। ये भी SC प्रोजेक्ट है। इसमें भी DV कलर है। ये भी DV कलर वाला है और विदाउट DV कलर वाले भी दिखाएंगे हम। ये वाला ये कौन सा है? ये एक्रापोविक का होता है। ये भी एक्रापोविक। ये बेस साउंड आ रहा है ना। ये देखिए इसमें फुल एग्जॉस्ट सिस्टम भी लगाया गया है, जिसके लिए इसकी आवाज़ पूरी चेंज रहती है। नेक्स्ट लेवल की आवाज़ रहती है। ये भी एक्रापोविक लग रहा है। ये R1 कैमरा। इसका साउंड और सुनते हैं। क्या नाम बताया आपने इसका? R9 एक्रापोविक R9। ये महंगा भी है और बजट के अंदर भी है और आवाज़ भी नेक्स्ट लेवल की आएगी। चलो ज़्यादा महंगा नहीं है। तो अभी हमने लगवा लिया है एग्जॉस्ट, सब निकल गए। ये लगा हुआ तो बढ़िया साउंड आ रही है। साउंड में आ गया है मज़ा एकदम। एग्जॉस्ट मज़ा इंटू 100 हो गया है। और ये मैं कसवाना भूल गया इसमें। अब चलते हैं यहाँ से सीधा घर। पहले कुछ खाते हैं फिर सीधा घर जाएंगे और अब वीडियो बननी स्टार्ट हो जाएंगी। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं
करा है वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट भी कर दिया करो भाई। तो जब तक के लिए बाय बाय। At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.